हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको 30 प्लस यूजफुल साउंड इफेक्ट के बारे में बताने वाला हूं, जो कि हर एक बड़ा यूट्यूबर अपनी वीडियो में यूज करता है। दोस्तों, किसी भी वीडियो को अट्रैक्टिव बनाने के लिए साउंड इफेक्ट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो दोस्तों, आप भी अपनी वीडियो में इन्हीं साउंड इफेक्ट का यूज़ करके अपनी वीडियो को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं कि कैसे आप अपने फ़ोन से 30 प्लस साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। पर दोस्तों, उससे पहले मैं आपको 30 प्लस साउंड इफेक्ट का डेमो दूंगा। उनमें से आपको जो भी पसंद आए आप उसे नोट कर लेना, ताकि आप उस साउंड इफेक्ट को बाद में सर्च करके डाउनलोड कर सके। तो चलिए दोस्तों, आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों, बिना देर के स्टार्ट कर लेते हैं। सभी साउंड इफेक्ट सुन लेने के बाद दोस्तों, अब आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद दोस्तों, आपको यहाँ पर डाउनलोड साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। मैंने यहाँ पर जितने भी साउंड इफेक्ट है उसका लिंक है जो अपने ड्राइव में दे दिया है। आपको दोस्तों ड्राइव पर क्लिक कर देना है। ड्राइव पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों, आपके सामने सभी साउंड इफेक्ट आ जाएंगी। आपको दोस्तों जो भी पसंद है आपको उस पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों, आपको उसको यहाँ से प्ले कर लेना है और आपको ऊपर की तरफ देखने को मिल जाएगा डाउनलोड का बटन। आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों, जो आपकी साउंड इफेक्ट है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से डाउनलोड हो जाएगी। तो सिंपली दोस्तों, आप भी अपने फ़ोन में इस ट्रिक का यूज़ करके 30 प्लस साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि हमारे आने वाले वीडियो आपको टाइम से मिल जाए। मिलते हैं किसी अनदर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड गुड बाय।